ये हरड़, पीपली, मुलेठी, सौंठ पाउडर और अदरक का रस, तुलसी का रस और शहद, इन सब का मैंने पाउडर बना दिया है। सभी पाउडर का समान भाग और साथ में हल्दी, इसको समान भाग पाउडर बना के मिला देना है। जैसे मैंने एक एक टुकड़ा सब चीज़ का लेके उसको हिमांजस्ता में अच्छे से ग्राइंड कर दिया। इसमें अदरक का रस, सौंठ पाउडर तो है फिर भी अदरक का रस कम बनाने के लिए, और तुलसी का पाउडर, तुलसी का रस, साथ में शहद थोड़ा ज़्यादा। अभी अच्छे से घोल के रेडी हो गया। खांसी अगर नहीं है तो सुबह शाम खिला देने से अच्छा होगा। अगर खांसी हो रही है तो कितनी भी बार मैं पिलाते रह रही हूँ, जितनी बार खांसी ठीक नहीं होने तक बनाते रहें और पूरे दिन के लिए बना दिया और दिन भर पिलाते रहें, तो ये खांसी की दवाई रेडी हो गई।